नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल अल्टीमेट नॉलेज पर। दोस्तों, आप सब लोग इस बात को बहुत अच्छे से जानते हैं कि हमारी ये पूरी दुनिया रहस्यमय जगहों और जीवों से भरी हुई है, जिसके कारण हम लोग समय समय पर इस दुनिया में नई नई जगहों के और जीवों के बारे में जान पाते हैं। अपनी आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे 5 ऐसे जीवों के बारे में जो कि देखने में बहुत ही प्यारे और ख़तरनाक माने जाते हैं और आप लोगों ने शायद ही पहले कभी इन जीवों के बारे में सुना हो। तो आइए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज का अपना वीडियो और जानते हैं उन रहस्यमय जीवों के बारे में। नंबर 1, एक्सोलोफल, जो कि देखने में बिल्कुल पोकीमैन की तरह लगता है और इसे मैक्सिकन सेलामेंडर भी कहा जाता है। ये मुख्य रूप से मैक्सिको की झीलों में पाया जाता है और छोटे मोटे कीड़े तथा मछलियों को खा करके जीवित रहता है। इसके जीने की उम्र 18 से लेकर के 24 महीने तक की होती है और ये 15 से लेकर के 45 सेंटीमीटर तक लंबा हो सकता है। नंबर 2, ग्लॉक्स एटलांटिकस, जो कि इंडियन पैसिफिक ओशन में पाया जाता है। देखने में ये नीले रंग का होता है और इसे ब्लू ड्रैगन के नाम से भी जाना जाता है। लोगों का ऐसा मानना है कि ये जीव एलियन के परिवार से है। छोटा सा दिखने वाला ये जीव अपने आप में काफ़ी फ्लेक्सिबल होता है और ये अपने शरीर को हर प्रकार से मोड़ सकता है। नंबर 3, पिंक फेरी आर्माडिलो, जो कि रेतीले मैदान और अर्जेंटीना के घास के मैदानों में पाया जाता है। इसे आर्माडिलो परिवार का सबसे छोटा जीव भी माना जाता है। इसके सिर पर एक सेल होता है और ये जीव अपनी लाइफ में पत्ते और कीड़े खा करके जीवित रहता है। इसकी लंबाई 90 से लेकर के 150 मिलीमीटर तक हो सकती है। नंबर 4, ओकापी, जो कि काफ़ी विचित्र है और इसे जेब्रा की प्रजाति के तौर पर देखा जाता है। ओकापी को अपनी लाइफ में उछल कूद करना काफ़ी पसंद होता है और ये मुख्य तौर पर शाकाहारी माने जाते हैं, जो कि अफ्रीका के कांगो क्षेत्र में पाए जाते हैं। नंबर 5, टुली मोन्स्ट्रन, जो कि विलुप्त होती प्रजाति का एक जीव है और इसे समुद्र का दानव भी कहा जाता है क्योंकि इसके दांत काफ़ी नुकीले होते हैं। ये एक ही बार में किसी भी छोटे जीव को काट करके 2 टुकड़ों में बांट सकता है।